जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ तो मेरी नज़र पिंजरे पे बैठे हुए एक तोते पे पड़ी। उसको देखकर मेरे खुद के तोते उड़ गए, क्योंकि ऊपर पंखा 200 की स्पीड से घूम रहा था। फिर मैं स्विच की तरफ भागा और मैंने स्विच बंद किया। फिर मैंने जाल उठाया। जाल उठाने के बाद मैं तोते को पकड़ने लग गया। जैसे ही तोता मेरे हाथ में लगा तो मैंने उसको चेक किया, वो बिल्कुल सेफ था। उसके बाद मैं उसकी जगह ढूंढने लग गया कि ये कौन से पिंजरे में से निकला हुआ था। जैसे ही उसका पिंजरा मुझे मिला, मैंने वहाँ पे उसको छोड़ दिया। तो मैंने पंखा दोबारा चलाया तो मेरे दिल को सुकून मिला।